रेडी सभी? मुंशी प्रेमचंद, रेडी स्टार्ट। सांप सूंघ गया क्या सबको?
1.5 मिनट का खेल हो रहा मात्र। अट्ठाईस 28.7 80 की एक्यूरेसी, 33.2 90 की एक्यूरेसी, 36.1 97.7 की एक्यूरेसी, 38.6 96.7 की एक्यूरेसी, 42.1 97.1 की एक्यूरेसी, 33.2 90.3 की एक्यूरेसी, 35.6 95.3 की एक्यूरेसी, 35.9 94.1 की एक्यूरेसी। अच्छा था पैराग्राफ। 31.1 87.8 की एक्यूरेसी, 43.3 95.5 की एक्यूरेसी, 40 98 की एक्यूरेसी, 33.8 96.6 की एक्यूरेसी। लाइन मिस हो गई। 37.1 94.6 की एक्यूरेसी। रोशन बन गया ऋतिक से। लाइन मिस हो गई। 40 स्पीड 96.5 की एक्यूरेसी, 33.6 85.6 की एक्यूरेसी, 40.1 99.3 की एक्यूरेसी, 33.9 98 की एक्यूरेसी। हाँ जी। 34.9 91.8 की एक्यूरेसी, 41.4 93.4 की एक्यूरेसी। हाँ रंगलाल। 36.8 94.8 की एक्यूरेसी, 29.3 90.4 की एक्यूरेसी। लाइन मिस हो गई। 26.7 92.6 की एक्यूरेसी। रात को भी ऐसे ही रखना है। 28.1 91.2 की एक्यूरेसी। हाँ मनीषा, लाइन मिस कर दी। जल्दी का 5 मिनट लेट ही करवाया था मैंने तो। 38 88.4 की एक्यूरेसी। आपने लेट हुए थे क्या आप? हाँ जी। जितेंद्र की कितनी आई जितेंद्र? 42। 43 किसकी है? पंकज की 43। 44 थे क्या? 43.3। 43 किसकी आई है? 42। 42 जितेंद्र की। 2 नंबर पे जितेंद्र, 1 पे पंकज। 41 विष्णु 41.4। 3 नंबर पे विष्णु। एक बार पंकज के लिए, एक बार सभी जोरदार तालियां बजा दो। और सानिया की एक्यूरेसी के लिए भी एक बार जोरदार तालियां बजा दो।